एरोप्लेन वर्सेस हेलीकॉप्टर। एरोप्लेन का आविष्कार 1903 में हुआ था और हेलीकॉप्टर का आविष्कार 1939 में। पहले आने का 1 पॉइंट एरोप्लेन को। एरोप्लेन उड़ सकता है 10 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक और हेलीकॉप्टर उड़ सकता है 8 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक, तो पॉइंट जाता है फिर से एरोप्लेन को। एक एरोप्लेन में 200 से भी ज्यादा लोग बैठ सकते हैं और हेलीकॉप्टर में 4 से 6 लोग, तो पॉइंट जाता है फिर से एरोप्लेन को। एक एरोप्लेन का माइलेज होता है 12 किलोमीटर प्रति लीटर और हेलीकॉप्टर का 3 से 4 किलोमीटर प्रति लीटर, तो पॉइंट जाता है फिर से एरोप्लेन को। एरोप्लेन की टॉप स्पीड होती है 900 किलोमीटर प्रति घंटा और हेलीकॉप्टर की 180 से 240 किलोमीटर प्रति घंटा, तो पॉइंट जाता है फिर से एरोप्लेन को। और हाँ, अगला कंपैरिजन किसके बीच में करना है कमेंट करके जरूर